जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये ट्रांसफार्मर जैसा कंपोनेंट दिख रहा है, रियल में ये क्या है? आउटपुट कॉइल या चॉक कॉइल। यही से वोल्टेज आप उलट के देखिए तो ये आप देख रहे हैं, यहाँ से चार्जिंग वोल्टेज आउट होगी और कॉइल से होता हुआ पहुंच जाएगा। ये आप देख रहे हैं रिले के 5 पिन, 1 2 3 4 और एक पिन नॉट कनेक्टेड है जो यूज नहीं किया गया है। तो ये बीच वाला पिन पोल कहलाता है। तो पोल और फिर ये यहाँ से कनेक्ट है। तो ये जब रिले काम करेगा तो ये स्विच की तरह काम करता है और ये जुड़ जाता है और इस तरह से हमें यहाँ पे चार्जिंग वोल्टेज मिल जाती है।